सो यस, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन बाय द स्फेरिकल मिरर। स्फेरिकल मिरर कैसे रिफ्लेक्शन को कैसे रिफ्लेक्शन करते हैं। सो यस, देयर आर सेवरल लॉज। फर्स्ट, द लॉ फर्स्ट, इट इज फॉर द कॉनकेव मिरर। व्हाट इज कॉनकेव मिरर के बारे में बात करते हैं। फर्स्ट लॉ हियर, वी नो दैट दिस इज सेंटर ऑफ कर्वेचर, इट्स अ फोकस, ये पोल, द रेस पासेस पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, द रेस दोज आर पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, आफ्टर रिफ्लेक्शन पासेस थ्रू द फोकस। इफ द रे पासिंग थ्रू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन इट पासेस थ्रू द फोकस, दिस इज द फर्स्ट लॉ। सेकेंड लॉ इज रिवर्स ऑफ इट, सेकेंड लॉ इज रिवर्स ऑफ इट। व्हाट इज दैट? दिस इज सी, दिस इज एफ। एनी रे पासिस फ्रॉम द फोकस, एनी रे पासिस फ्रॉम द फोकस आफ्टर रिफ्लेक्शन becomes parallel to the principal axis. If ray is passing from the focus, ray is passing from the focus, after reflection, it becomes parallel to the principal axis. This is focus. Your point, focus ka, which is reverse of this. Third, if a ray passes from center of curvature, this is a focus, ye center of curvature, koi ray agar center of curvature se ja rahi hai, right, after reflection it passes from the same path, jis raste se ja rahi hai usi raste se wapas aayegi, this is a third point, third law. And fourth, पोल से टकराने के बाद में एक सर्टेन एन एंगल के साथ वापस जाएगी, मींस ये आई और ये आर, एंगल ऑफ इंसिडेंस इज इक्वल्स टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। सो दीज आर फोर प्रिंसिपल्स। वन, इफ द रे इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन पासेस थ्रू द फोकस। सेकेंड, इफ पासेस फ्रॉम द फोकस बिकम्स पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, if it is passing from the center of curvature returns from the back from the same path, and if it is forming a angle with a pole it passes from the same angle, it bounces back with the same angle. These four principles are there for the concave mirror. Similarly, convex mirror ke bare mein bhi baat karte hain, सेम लॉस, बिल्कुल ऐसे ही, लेकिन यहां पे एक्चुअल मीट नहीं होता, यहां पे व्हाट इज फॉल्स मीटिंग है, इट सीम्स टू बी मीटिंग, व्हाट इज दैट? दिस इज पॉली सरफेस, डेफिनेटली इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर यहां पर कहीं पर होगा, क्योंकि ये पूरा क्या है, गोले का बना हुआ है, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर विल बी हियर, और जब सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा तो उसका फोकस भी कहीं पर होगा इधर ही। Now, first, the rays coming parallel to the principal axis. The rays parallel to the principal axis, after reflection, what happens? They seems to be coming from focus. They reflected in this direction, but aisa lagta hai ki they are coming from here, focus se aa rahi. It is also same. Bouncing back in this direction, but seems to be coming from the focus.
same. Next, focus is here, center of curvature is here. Let a ray coming in this direction. कि लग रहा है कहां से आ रही है, फोकस से आ रही है. बट वॉट हैपेंस, नॉट कमिंग फ्रॉम द फोकस, आफ्टर रिफ्लेक्शन इट बिकम्स पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. कोई रे यहां से आ रही है, हमें लगता है कि फोकस से आ रही है, रिफ्लेक्शन के बाद वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, दैट इज रिवर्स ऑफ द फर्स्ट लॉ. फर्स्ट लॉ हेयर, सेकेंड लॉ हेयर, थर्ड लॉ, that is center of curvature, same, missing. Focus is here, center of curvature is here. If ray seems to be like this coming from here, to jis raste se aa rahi hai usi raste se wapas ho jayegi, bounces back from the same path. This is the third law. And fourth law is that same, if it is falling at certain angle, after that it bounces back with the same angle. This is a I and this one is a R. So here we have four principles, four laws, reflection by the plane mirrors. Same kind, concave as well as a convex mirror. Now, it is image formed by the spherical mirrors. Kaisi image hoti hai? What are the position is there? What are the properties of the characteristics are there? We have to learn that. First of all, we have to learn the image by the concave mirror. In the boards or during examination, there is no direct question comes ki yes, ye object yahan rakha hai iska bana. No, the question may comes in the form of a numerical. Ek certain numerical diya ki object yahan pe rakha hua, itna distance pe rakha hua, focal length is this one, find the image, kaisi image banegi, use characteristics bataiye, choti banegi, badi banegi, that this kind of a questions comes there. Sometimes direct bhi ho sakte hain. So let's discuss how the image form. Concave mirror से जो image बनती है, normally 6 तरह की image बनती है. Let's see. First, one, object is placed at infinity. Normally this is, अगर आपको बनाने के लिए दिया जाएगा तो yes, you have to use the scale, the or ruler. This one, it is focus. This one is a center of curvature, just double. And where the object plays at infinity, कहीं पर बहुत दूर रखा हुआ है. So rays are coming here. After reflection, passes through the focus like this. The place where these are meeting, the image is highly demonized, बहुत छोटी है. It is at the focus, focus पे बन रही है, inverted है और real है. As sun, it is very far away from it, infinite, right? उसका जो इमेज देखेंगे कितना छोटा सा बनता है, बहुत छोटा सा पिन पॉइंट बनता है. यू कैन सी फोकस, के बाद लेंस से हम फोकस करते हैं मिरर से, तो मिरर से भी ऐसे ही बनता है, छोटा सा पॉइंट, पिन पॉइंट, राइट. नेक्स्ट इज ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड द सी, सी से नहीं पीछे रखा हुआ है. सी इज हेयर, एफ इज हेयर, एंड ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड बियॉन्ड द सी. वन रे पासिस पैरेलल एंड पासिस फ्रॉम द फोकस, एनदर रे passes from the focus, becomes parallel.
दीज टू मीट्स हियर, तो जहां पर मिलती है वहां में इमेज बन रहा है. नाउ अब ये कैसा है, इमेज इन्वर्टेड. साइज में कैसा है, छोटा, स्मॉलर. कहां पे बन रहा है, सी और एफ के बीच में. सो इमेज फॉर्म्ड बिटवीन फोकस एंड सेंटर ऑफ कर्वेचर, साइज स्मॉलर, इन्वर्टेड, उल्टा. यू कैन सी हियर, ये दिस इज उल्टा, इन्वर्टेड, राइट. एंड जो इन्वर्टेड है तो वो कैसा होगा, रियल होगा. ये एक बात हमेशा ध्यान रख लो, अगर इमेज इन्वर्टेड बन रहा है इट इज ऑलवेज रियल, अगर वो इरेक्ट बनेगा सो इट इज अ वर्चुअल. सो द टू कंडीशंस आर हियर. नाउ द नेक्स्ट कंडीशन इज थर्ड कंडीशन, ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट सी. हमने सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ऑब्जेक्ट को रखा, दिस इज एफ, दिस इज सी, यहां पे रखा हुआ. वी आर गेटिंग हेयर इमेज. ये रे जाने के बाद में ये बाउंस बैक कहां से होके जा रही है, फोकस से. दूसरी कहां से आ रही है, फोकस से जाके ये बाउंस बैक हो रही है. So where we are getting the image? Image at C. वहीं पे center of curvature पर, this is C, जहां पे object रखा था. और कैसी है, inverted. Same size, size भी इसका same है और inverted है, तो it is a real. So these are the properties or the position of the image formed when it is placed at the center of curvature. Now, अब हम इसको और थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं कि ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर से आगे लेके जाते हैं. ऑब्जेक्ट बिटवीन सी एंड एफ. Between C and F, C यहां पे है, F यहां पे है और ऑब्जेक्ट को आपने कहां रखा, हेयर. सो वन रे पासिस फ्रॉम हेयर, फोकस से होके जा रहे, राइट. एनदर रे फोकस से यहां मिला, कहां मिल गया, दिस इज one ray parallel passes from the focus, another focus say becomes parallel and what happens, we get image here. So image kaisi ho gayi, image beyond C. One, is it smaller? No, it's a larger, बड़ी है. यस इट इज अ इन्वर्टेड, और जब इन्वर्टेड है तो कैसी होगी, रियल होगी. सो वी हैव रेड हाउ मेनी पोजिशन, आई थिंक दिस इज अ फोर्थ पोजिशन वी हैव रेड, अर्लियर वी हैव रेड द थर्ड पोजिशन एंड दिस वन इज अ फोर्थ पोजिशन. फर्स्ट वॉज ऑब्जेक्ट वॉज प्लेस्ड एट इंफिनिटी, सेकेंड इट वॉज प्लेस्ड बियॉन्ड द सी, थर्ड इट इज प्लेस्ड एट सी एंड फोर्थ between C and F, between C and F. Next, अब हम object को कहां लेकर आए, थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं, that placed at F. This is a fifth condition. F. This C. कहां से जाएगी, फ्रॉम फोकस. नेक्स्ट रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से,
सेम पाथ, विल द फॉलो द सेम पाथ एंड व्हाट विल हैपन, ये दोनों रेज कैसी होंगी, पैरेलल, ये दोनों रेज पैरेलल होंगी, वो कहीं पर मिलते हुए दिखाई नहीं पड़ेंगी, इट्स ओनली इमेजिनेशन कि दे आर मीटिंग एट इन्फिनाइट. सो यस, इमेज कहां पर बनी, इमेज एट इन्फिनाइट, इन्फिनिटी नॉट इन्फिनाइट, इट इज एट इन्फिनिटी. साइज कैसा है, लार्जर, बहुत बड़ी इमेज है, हाईली एनलार्ज्ड. इट इज इन्वर्टेड, और जब इन्वर्टेड है सो इट्स अ रियल. द फिफ्थ कंडीशन कहां पर है, ऑब्जेक्ट इज प्लेस एट एफ, सो इमेज इन्फिनिटी पे बनेगी, एनलार्ज्ड होगी, इन्वर्टेड होगी और रियल होगी. और नेक्स्ट कंडीशन, ऑब्जेक्ट बिटवीन पोल एंड एफ और एफ एंड पोल, मींस this is F, this is a C, an object is placed here, ये वैसे ही कहां मिलेगी, फोकस से. Another ray, if you make from here, they are having the gap, but अगर इनको हम पीछे मिलाएंगे like this, they will meet a certain point. So you will have image here. अब image कैसी है, first of all ये image erect है, it is a larger, बड़ी है, enlarged. अब इरेक्ट है तो डेफिनेटली ये क्या होगी, वर्चुअल होगी, एज आई हैव डिस्कस्ड यू अर्लियर. एंड वन मोर थिंग इज, ये कहां पर बन रही है, यस बिहाइंड द मिरर, सो दीज आर द प्रॉपर्टीज, फोर प्रॉपर्टीज ऑफ द इमेज. In five cases, we have seen, in the five cases, we have seen the image was real, but the in the sixth case, if object is very close to the mirror, right, then it will form always what is virtual image. Now, the image by the convex mirror. Here, only two conditions are there by which we can make the image. One, if object is placed, object at or in front of, object in front of mirror. कहीं पर भी रखा हुआ. This is here. ये C, ये F. इज अ प्लेस एनीवेयर इन फ्रंट ऑफ, यहां पर भी हो सकता है, यहां पर भी हो सकता है. लेट्स टेक, हम एक दूर पे रखते हैं इमेज को, वी हैव प्लेस्ड हियर ऑब्जेक्ट, वन रे, दिस वन रिफ्लेक्ट्स, seems to be coming from focus. Another ray, center of curvature,
सो वील गेट इमेज हेयर, एक हमें यहां पे इमेज मिलेगी. इफ ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड वेयर इन फ्रंट ऑफ. नाउ वी आर मूविंग दिस ऑब्जेक्ट टूवर्ड्स मिरर और पास लेके जाते हैं. ऑब्जेक्ट को अभी हमने क्या किया, थोड़ा सा और पास लेकर आए, बिल्कुल क्लोज कर दिया. ये रे तो ऐसी जाएगी जैसे थी, सेट, नो चेंज. व्हाट अबाउट हेयर, दिस रे के बारे में, ये सो वी आर गेटिंग, हमें इमेज कहां मिल रही है, थोड़ा पहले, विच इज लार्जर, बट ये इमेज कैसी है, स्मॉलर देन द ऑब्जेक्ट. सो प्रॉपर्टीज वाइज देखें इमेज कैसी है, इमेज स्मॉलर. एंड इरेक्ट, और जब इरेक्ट है तो इट इज अ वर्चुअल. एंड नेक्स्ट कंडीशन इज दैट इट इज अ बिहाइंड द मिरर, बिहाइंड द मिरर बिटवीन पी एंड एफ, पोल और फोकस के बीच में. वन कंडीशन मोर कंडीशन इज देयर, ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट इंफिनाइट, ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एज इंफिनिटी. So all the rays coming parallel to the principal axis after reflection bounces back and seems to be coming from focus. So we'll get image here. It's a highly demonized. सो इमेज कहां पर मिली, इमेज एट फोकस एफ, डेमिनाइज्ड इन्वर्टेड सॉरी इरेक्ट एंड वर्चुअल. सो दीज आर द कंडीशंस ऑफ इमेज फाउंड बाय द convex mirror.